सो गाइस, क्या आप भी अपनी वीडियोस को मज़ीद दिलचस्प और प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं? तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं लेकर आया हूँ 200 प्लस साउंड इफेक्ट्स का ज़बरदस्त पैक जो आपकी वीडियोस को बना देगा पहले से भी ज़्यादा अमेजिंग और इंगेजिंग। जी हाँ, इस पैक में शामिल है बिल्कुल नए और ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स जिन्हें आप अपनी वीडियोस में इस्तेमाल करके इनको मज़ीद शानदार बना सकते हैं। और दोस्तों, हो सकता है आपको वो साउंड इफेक्ट्स भी जहां मिल जाए जिसे आप कब से ढूंढ रहे थे। तो चलिए अब ज्यादा टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस जबरदस्त पैक में आपको कौन कौन सा साउंड इफेक्ट्स मिलने वाला है।